अगर आपको बहुत ज़्यादा उबासी आती है, यानी कि आपको जम्भाई आती है, तो ये आपकी बॉडी आपको सूचना दे रही है कि आप में ऑक्सीजन की कमी है, और ऑक्सीजन की कमी को दूर करने का सबसे अच्छा उपाय है ऑक्सीजन लेना, यानी कि फेफड़ों का अधिक क्रियाशील बनाना। और फेफड़ों को क्रियाशील बनाने के लिए सबसे आवश्यक और महत्वपूर्ण चीज़ है एक्सरसाइज करना, व्यायाम करना। तो अपनी उबासी को या जम्भाई को दूर करने का सबसे बढ़िया उपाय यही है कि आप जो है एक्सरसाइज करें। धन्यवाद।